कोकोडुमा मेट्रो स्टेशन में आपका स्वागत है। यहाँ पर बहुत अच्छा आपको वेदर मिलेगा, माहौल बहुत अच्छा मिलेगा, ग्रीनरी मिलेगी यहाँ पर और बहुत अच्छी यहाँ पर पार्टियाँ होती हैं। बैंकेट हॉल यहाँ पर बहुत अच्छे हैं। आसपास का एरिया बहुत अच्छा खुला स्पेस है, खुला आकाश है। यहाँ पर आप आराम से यहाँ पर आप आकर के एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोचिंग से रिलेटेड बहुत अच्छे कोचिंग सेंटर मिलेंगे। प्यारे प्यारे आपको डॉग देखने के लिए मिलेंगे जो आपको कुछ नहीं कहेंगे। आप इनको बिस्किट दे सकते हैं। कोकोडुमा मेट्रो स्टेशन एक फेमस मेट्रो स्टेशन है, बहुत बड़ा मेट्रो स्टेशन है। यहाँ पर पार्टियाँ डेली होती हैं, शादियाँ होती हैं। बैंकेट हॉल बहुत अच्छे हैं। यहाँ पर आसपास का माहौल बहुत अच्छा है, फ्रेंडली है।